हाँ तुमको दे पापा कुछ खटिया पे बैठना मेरा एस्थेटिक इनकर खड़ियो को बुलू छन अपन उनका जींस पहनना तो नहीं टी-शर्ट शर्ट गाउन लिए तुम्हारे लिए गाउन होता ना गाउन अभी शादी वाला सूट की शादी हाईलाइट कर दिले भाई वही वो अगर डाल दे तो मिलेगा तीनों तो जगह नहीं होगा मसे तीन शॉट विंस तीन बॉल नहीं दोनों हाथ खाली करने के लिए इसमें रख सकते हैं बॉल हमारी फील्ड में उतर चुके हैं चलिए पहला मिस वॉलीबॉल में आप इतना मिस नो ये रहना चाहिए मेरा मिस स्मार्ट ओ तीन बाउंस से ऐसा नहीं था क्लास में क्या हुआ था खाली टप्पा ऐसे था हाँ जितना ज्यादा टप्पा कीजिएगा उतना कम चाहिए ओ थोड़ा सा गिरे आगे चला गेम मास्टर देख रहे हैं चिंता मत कीजिए थोड़ा सा से बच गया सृष्टि पहले उठा ले रही है सृष्टि मत उठा अरे उसको बाउंस तो करना चाहिए बाहर जा कोई फायदा नहीं टेबल टेनिस खेल के नहीं ये क्या था वो अनइक्वल है बे नो बॉल नहीं आगे जा रहा है आगे जा रहा है नहीं काम तो खत्म है ओह ओह फोन करके कहीं दूसरा भी आओ ठीक है ना अभी चलो ना गेम पे काम करो जोर से वैसी जोर हो गई एक चांस गलत दूसरा चांस भाई 20 रुपया कम से कम जा ना मना है खेलेंगे बहुत करीब वाह बहुत शानदार जल्दी महाराज जी जीते हुए वाह अभी वाह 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 आज ये द लास्ट
सृष्टि जीतती हुई। बहुत अच्छी कोशिश पकड़ने के लिए एक बार में दो। गो दीदी मम्मी को एक जल्दी वाले दांत हवा निकल जा रहा है। हाँ एकदम अभी इक्वल इक्वल है। जल्दी सामने से उड़ी वाह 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 वाह। ठीक है सामने से एक गया, उधर भी एक गया। बराबर का मुकाबला। दरभंगा दबंग आगे बढ़ते हुए इक्वल। एंग्री अहमदाबाद जीतता हुआ। एक चांस, बहुत अच्छा ट्राई। दूसरा चांस, चौथा चांस। जीरो वाला मटका भी हो सकता है, इसलिए पास रखा गया है। टेबल से पीछे से फेंकना है। इसमें कोई कुछ जीतने वाला है, चलता रहेगा जब तक सब हटने आए। ओहो गो। पीछे से मसाजी, पीछे से। कितना गया? नहीं, आईना गया था मम्मी का। ओहो हो। ओह अरे किसी को तो थोड़ा सा और आगे कर दो। हाँ हाँ सेकंड टाइम। सेकंड राउंड में आगे होगा। हाँ बाद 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 में। वाह जोश में। खुला सा टाइम। जीरो रहेगा तो जीरो नहीं होगा। भाई क्या निकला देखे। बन रहा वीडियो है, कुछ ना कुछ तो है। 40 रुपया। 50। मौसी बड़ी मौसी का। 500। क्या बात है? एज इट शुड बी ब्राइड को मिलना चाहिए ना 500 रुपए। अब देखते हैं श्रेया जी 100 रुपए होना चाहिए इसमें कम से कम। हाँ दोनों को सबसे ज्यादा वाला ये उठाइए। 100 रुपये 20 रुपए। 520 रुपए। वाह बस बस। और लकड़ी देने जाए पीछे में। खेत में आलू है, चलेगा पकाओ चलिए। फोन पकड़ो, मेरी कमर कर रहा है। ला ला नानी को दो। मम्मी ले लो। आराम से गिनेगी। आपके पास मल्टीटास्किंग है। मेरा आलू मत गिराओ। बहुत माने लोग सबसे पैरवी करवेला हुनकर बैच के आदमी के। अंत में भेले कि जे ठीक छै तऽ बिछौली चौक पर से अथी रही राशन सेहो रहे। ओहिठाम ट्रक पे ट्रक अबै चारू तरफ सँ कुशियार